बच क्यों नहीं रहा है? उधर भाई इधर अच्छा, इधर और इधर होता है भाई कंटिन्यू हॉल आई थिंक ही सेव्ड राइट। दोबारा सही है, वो सही कह रहा है। दोबारा कर दो। सुन तू है ना बिना शॉट के तेज बोल रहे हैं, शॉट में बंदी बोल रहा है। तेज बोल आशीष राइट चिल्ला देना क्या हो गया ला दूंगा भाई देख हाँ, अब आशीष यहाँ की बड़ा बैग उतारो भाई। आशीष BTS बनाएंगे ना, ये वाली क्लिप डालूंगा BTS के अंदर। जैसा रेडी की वहां से स्टार्ट होएगा अपना गाना देंगे कर लो यार, जल्दी कर लो। रेडी स्टार्ट।